2 साल से छोटे बच्चों के लिए सिरप है खतरनाक। 12 बच्चों की मौत के बाद सरकार ने जारी की एडवाइजरी। जी हां, एमपी के छिंदवाड़ा और राजस्थान के भरतपुर व सीकर में किडनी फेल से अब तक 12 मासूमों की मौत हो चुकी है। कहा जा रहा है कि मौत की वजह कफ सिरप है। मासूमों की मौत का मामला पूरे देश में सुर्खियों में बना हुआ है। इस बीच केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बच्चों में खांसी की दवा को लेकर एडवाइजरी जारी की है। स्वास्थ्य मंत्रालय ने सभी राज्यों के लिए एक अहम एडवाइजरी जारी की है। इसमें कहा गया है कि बच्चों को खांसी की दवा बहुत सोच समझकर और सीमित रूप से दी जाए। ज़्यादातर बच्चों में खांसी जुकाम अपने आप ठीक हो जाते हैं और इसके लिए दवा की ज़रूरत नहीं होती है। 2 साल से छोटे बच्चों को खांसी जुकाम की दवा बिल्कुल न दी जाए। एडवाइजरी में आगे कहा गया है कि 5 साल से छोटे बच्चों को भी ये दवाएं आमतौर पर नहीं दी जाती हैं। 5 साल से ऊपर के बच्चों को दवा तभी दी जाती है जब डॉक्टर क्लिनिकल जांच करके ये जरूरी समझें, वो भी कम मात्रा में, कम समय में और बिना जरूरी दवाओं के कॉम्बिनेशन के साथ। मंत्रालय ने कहा कि बच्चों की देखभाल में पहले घरेलू और गैर दवाई वाले उपाय किए जाएं। वहीं बच्चों के कफ सिरप देने पर भोपाल के शिशु रोग विशेषज्ञ ने भी माना है कि 4 साल से कम उम्र के बच्चों को कफ सिरप नहीं देना चाहिए। आइए आपको बताते हैं कि उन्होंने क्या कुछ कहा। नमस्ते, मेरा नाम डॉक्टर राकेश मिश्रा है। मैं शिशु रोग विशेषज्ञ हूँ मिरेकल हॉस्पिटल भोपाल में। अभी जो दुर्भाग्यवश कुछ बच्चों की मृत्यु छिंदवाड़ा जिले में हुई, उस संदर्भ में मैंने जो डॉक्टर से चर्चा की है और न्यूज़ को रिव्यू किया, उससे ये समझ में आया मेरे कि इन बच्चों को काफ़ी कुछ टाइम से, करीब कुछ बच्चों को तो 15-20 दिन से सर्दी जुकाम था, मतलब कुछ वायरल इन्फेक्शन चल रहा था इन बच्चों को। और जब ये अस्पताल पहुंचे, जिला अस्पताल, तो इनकी तबीयत काफ़ी ख़राब थी और इनको जब पता लगा कि किडनी इन्फेक्शन और किडनी इनकी काम नहीं कर रही थी इन बच्चों की, और फिर इलाज के दौरान के पश्चात इनकी मृत्यु हो गई। तो इसमें जो इन्होंने जब खोज की तो पता लगा कई सारे बच्चों के घर पे कुछ कफ सिरप प्राप्त हुआ, एक ही प्रकार का कफ सिरप प्राप्त हुआ, जिसके कारण ये संभावना जताई जा रही है कि संभवतः उसमें कोई ऐसा पदार्थ था सामान्य दवाइयों के अलावा, जिसके कारण बच्चों की किडनी को डैमेज हुआ और उनकी मृत्यु हो गई। तो कुछ मेडिकल दवाइयों में उनको मीठा बनाने के लिए ऐसी संभावना हो सकती है कि डाइथिलीन ग्लाइकॉल एक खतरनाक प्रकार का स्वीटनर है जो दवाओं में अगर हो तो किडनी को डैमेज कर सकता है। ये जांच का विषय है और सीएमएचओ साहब ने, छिंदवाड़ा के और प्रशासन ने उपयुक्त इन पे कदम उठाए हैं। तो इस माध्यम से मैं ये डॉक्टर्स को और सभी लोगों को सलाह देना चाहता हूं कि बच्चों में, खासतौर से 4 साल के से छोटे बच्चों में कफ सिरप इत्यादि का उपयोग ना के बराबर करें। डेक्स्ट्रोमेथॉर्फेन वाले कफ सिरप 4 साल के नीचे बैंड है और नाक की दवाई या भाप से और डॉक्टर की सलाह से ही इलाज करें। दवाई की दुकान से जाके सीधे दवा ना लें, ये कितना घातक हो सकता है, ये इसका प्रमाण है। धन्यवाद। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही। बाकी अपडेट बने रहिए वन इंडिया हिंदी के साथ। Subscribe to One India and never miss an update. Download the One India app now.